الرحمن الرحيم والحاصل أن لفظ الابتداء موضوع لمعنى كلي ولفظة من موضوعة لكل واحد من جزئياته المخصوصة المتعلقة من حيث إنها حالات لمتعلقاتها وآلات من حيث إنها حالات لمتعلقاتها وآلات للتعرف أحوالها وذلك المعنى الكلي يمكن أن يتعلق قصدا ويلاحظ في حد ذاته فيستقل بالمفهومية ويصلح أن يكون محكوما عليه وبه وأما تلك الجزئيات فلا تستقل بالمفهومية ولا تصلح أن تكون محكوما عليه وبها إذ لا بد في كل واحد منهما أن يكون ملحوظا قصدا ليمكن أن يعتبر النسبة بينه وبين غيره بل تلك الجزئيات لا تتعقل إلا بذكر متعلقاتها لتكون آلات لملاحظة أحوالها وهذا هو المراد بقولهم إن الحرف كلمة تدل على معنى في غيرها یہاں تک کہ عبارت میں محصول میں جو بات اجمال کے طور پر بیان کی گئی تھی اسی کو یہاں مثال کے ذریعے سے بیان کی جا رہی ہے اور محصول میں جن دو باتوں کو اجمالی طور پر بیان کی گئی تھی اسی کو یہاں تفصیل اور مثال کے طور پر جو ہے انہی دو باتوں کی وضاحت کی گئی ہے محصول میں یہ بیان کیا گیا تھا کہ کچھ معانی ایسے ہوتے ہیں کچھ مفہوم ایسے ہوتے ہیں کہ جس کا عقل بالقصد ادراک کرتی ہے اور جو ملحوظ بالذات ہوتی ہے معتبر فی نفسی ہوتی ہے اور کچھ معانی ایسے ہوتے ہیں کہ جس کا عقل جو ہے بالذات ادراک نہیں کرتی ہے بلکہ عقل میں اس چیز کا ادراک بالتبع ہوتا ہے یہ بات ذہن میں ہے نا آپ لوگوں کے یہ دو بات کسی چیز کا بالتبع بالقصد ادراک اور بالتبع ادراک ہاں اب اس کو ایک مثال کے ذریعے سے سمجھا رہے ہیں کہ لفظ ابتداء کا جو معنی ابتداء ہے اور لفظ من کا بھی جو معنی ابتداء ہے دونوں میں یہی بنیادی فرق ہے کہ ایک کے معنی کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ جناب یہ معنی مستقل ہے یہ اپنا معنی خود بتا دے رہا ہے یہ اپنے معنی پر خود دلالت کر دے رہا ہے اور ایک کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ یہ اپنا معنی خود نہیں بتا رہا ہے یہ اپنے معنی پر دلالت کرنے میں مستقل نہیں ہے اس کا معنی اس وقت تک سمجھا نہیں جائے گا جب تک کہ اس کے ساتھ دوسرے کلمے کو ملایا نہ جائے ایسا اسی لیے کہتے ہیں کیونکہ جس ابتدا کے معنی کا تصور ہم لفظ ابتدا کے ذریعے سے کرتے ہیں یعنی لفظ ابتدا کی دلالت لفظ الابتداء حمزہ با تا دال الف حمزہ لفظ الابتداء کی دلالت جس معنی پر ہو رہی ہے جس مفہوم پر ہو رہی ہے وہ معنی جو ہے نا وہ ایسا ہے جس کا عقل نے بالقصد ادراک کیا بالذات ادراک کیا اور لفظ من جو ہے جس معنی ابتدا پر دلالت کر رہا ہے اس معنی کا عقل جو ہے بالذات ادراک نہیں کرتی ہے تو اس کی اس طرح انہوں نے وضاحت کی ہے کہ لفظ ابتدا کا معنی جو ابتدا ہے وہ کلی ہے اور لفظ من کا جو معنی ابتدا ہے وہ جزی ہے یہ ایسا ہی ہے جیسے میں یوں کہوں کہ لفظ انسان کی دلالت اس کے افراد پر کلی کی دلالت اپنے جو افراد پر ہے کہ انسان جو ہے یہ کلی ہے اس کی دلالت اپنے افراد پر ہو رہی ہے زید عمر بکر پر اور ایک ہے کہ انسان کے ہر فرد کی دلالت اس کے انسان کے ہر انسان کے ایک ایک فرد کی دلالت اس کی ذات پر جیسے زید کی دلالت اس کی ذات پر عمر کی دلالت اس کی ذات پر بکر کی دلالت اس کی ذات پر تو ایسے ہی ایک ہے ابتدا کا معنی کلی مفہوم کلی اور ایک ہے اس کلی کے افراد یعنی اس کو آسان سے یہ سمجھیے ایک ہے مطلقاً ابتدا کرنا کسی بھی چیز کی ابتدا کرنا ہو سکتا ہے کھانے کی ابتدا کرنا پینے کی ابتدا کرنا سننے کی ابتدا کرنا دیکھنے کی ابتدا کرنا چلنے کی ابتدا کرنا اور کہیں سے بھی ابتدا کی جاتی ہے کی جا سکتی ہے صبح کے وقت میں شام کے وقت میں دوپہر کے وقت میں ناگپور سے ممبئی سے ایسے ہزاروں آپ الفاظ لا سکتے ہیں
तो एक है कि मुतलकन इब्तिदा करना किसी भी काम की और कहीं से भी, और एक है फलां काम की फलां जगह से इब्तिदा करना। इसमें कुल्ली कौन सा माना है, पहला वाला माना कि दूसरा वाला माना, और जुजी कौन सा माना है, बोलिए। पहला वाला कुल्ली, दूसरा वाला जुजी। जी माशाल्लाह, पहला वाला जो माना है ये कुल्ली है कि किसी भी काम की कहीं से भी इब्तिदा करना, यह ऐसा ही है जैसे आप कहे कि किस इंसान के किसी भी फ़र्द का पाया जाना, चाहे अम्र हो, चाहे जैद हो, चाहे बकर हो, और एक है कि इंसान के उस फ़र्द का पाया जाना जिसका नाम जैद है। अब जैद जो है ये जुजी है, ऐसे ही उस इब्तिदा का पाया जाना जिसमें इब्तिदा जो है मुतालिक हो पढ़ाई से, और इब्तिदा मुतालिक हो सुबह के वक्त से। तो अब इसके मुतालिक अगर इस माने इब्तिदा का आप तसव्वुर करना चाहते हैं, यानी पढ़ाई का सुबह के वक्त से, यहाँ पर अगर इब्तिदा के माना का तसव्वुर आप करेंगे तो पहले आपको तसव्वुर करना पड़ेगा पढ़ाई का, बाद में तसव्वुर करना पड़ेगा सुबह का, फिर आपको तसव्वुर करना पड़ेगा पढ़ाई के वक्त का सुबह से इब्तिदा होने का। तो इस माने दूसरी जो पढ़ाई का सुबह के वक्त इब्तिदा होने, इसमें जो माने इब्तिदा है इसका ताल्लुक बिज़ात नहीं हो रहा है बल्कि उसके मुतालिक के ज़रिए से इसका तसव्वुर हो रहा है, यानी पढ़ने की इब्तिदा और सुबह के वक्त से इब्तिदा। तो सुबह के वक्त को भी जिक्र करना पड़ेगा, पढ़ना भी जिक्र करना पड़ेगा। अगर खाने की बात चल रही है और शाम के वक्त खाना शुरू हो रहा है तो खाने का तसव्वुर है, उसके बाद शाम के वक्त का तसव्वुर है, फिर माने इब्तिदा का तसव्वुर है। यानी मीन का जो माना इब्तिदा है वो एक जुज़ी है, और वो चूँकि उसके मुतालिक को पहचानने के लिए एक हालत है और एक तरह से आला है, तो जब लफ्ज़ मीन के माना का तसव्वुर करेंगे, ताक़ुल करेंगे, तो जब तक के उसके मुतालिकात को ज़िक्र ना किया जाए, यानी मुतालिकात से मतलब ये किस काम की इब्तिदा और कहाँ से इब्तिदा, इसको जब तक के ज़िक्र ना किया जाए तब तक मीन का जो माना इब्तिदा है उस पर दलालत नहीं हो पाएगी। इला का माना जो इंतहा है उस पर दलालत नहीं हो पाएगी। बा का माना जो इल्साक़ है उस पर दलालत नहीं हो पाएगी। वाव का माना जो कसम है उस पर दलालत नहीं हो पाएगी। देखिए वाव का माना भी होता है मैं कसम खाता हूँ, और उक्सिमो का माना भी होता है मैं कसम खाता हूँ, लेकिन वाव के बारे में आप कहें कि ये हर्फ है और उक्सिमो के बारे में कहते हो कि ये फेल है। क्यों? क्योंकि लफ्ज़ उक्सिमो माने कसम खाने पर, मैं कसम खाता हूँ इस माना पर बिज़ात दलालत कर रहा है, लेकिन वाव कसम पर कब दलालत करेगा, जब आप वाव के साथ इसमें जलालत वल्लाह लाएंगे तो आप कहेंगे कि किस चीज़ की कसम, किस बात पर कसम, वल्लाह लअज़रिबन्ना ज़ैदन, अल्लाह की कसम इस बात पर कि मैं ज़ैद को मारूंगा। तो जब तक वाव के मुतअल्लिक लफ्ज़ अल्लाह और वाव के मुतअल्लिक मैं ज़ैद को ज़रूर मारूंगा, यानी जिसकी कसम खाई गई और जिस बात पर कसम खाई गई, ये दो उसका मुतअल्लिक है, इसको जब तक ज़िक्र नहीं किया जाएगा तब तक वाव का माना कसम है इस पर दलालत नहीं हो पाएगी। ऐसे ही तो वो तो ऐसे मतलब जो भी हर्फ के बारे में मैं समझा सकता हूँ, लेकिन यहाँ लफ्ज़ मिन और लफ्ज़ इब्तिदा का जो माना इब्तिदा है उसमें यही फ़र्क बयान किया गया है कि देखिए जनाब इब्तिदा का माना जो इब्तिदा है उस पर इब्तिदा की दलालत, वो जो कुल्ली माना है कहीं भी किसी भी काम की इब्तिदा करना कहीं से कर देना, और लफ्ज़ मिन का जो माना इब्तिदा है वो जुज़ी है, तो जुज़ी में जो है इस बात का तसव्वुर करना पड़ेगा कि किस काम की इब्तिदा और कहाँ से इब्तिदा। तो जुज़ी माना का तसव्वुर करने के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी दो बातों के तसव्वुर करने की, कहाँ से इब्तिदा, किस काम की इब्तिदा, यानी जिसको हम कहेंगे उसके मुतालिक के माना का भी ताक़ुल करना पड़ेगा, बग़ैर उसके मुतालिक के ताक़ुल किए हुए उस माना इब्तिदा का ताक़ुल नहीं हो पाएगा। यही फ़र्क है कि जब हम कहते हैं कि लफ्ज़ इब्तिदा का माना मुस्तक़िल बिल मफ़हूम है और लफ्ज़ मिन का माना मुस्तकिल बिल मफ़हूम नहीं है, या इसको यूँ ताबिर करें कि लफ्ज़ इब्तिदा ऐसा लफ्ज़ है जो अपना माना खुद बता दे रहा है और लफ्ज़ मिन ऐसा लफ्ज़ है जो अपना माना बताने में ज़म्मे ज़मीमा का दूसरे कलमे के मिलने का मोहताज है, और वो दूसरा कलमा क्या होता है, उसका मुतालिक होता है जिसमें ये बताया जाता है कि किस काम की इब्तिदा हो रही है और कहाँ से इब्तिदा हो रही है। तो पहला वाला जो माना है माने कुल्ली, वो जो है मलहूस बिज़ात होने की वजह से मुस्नद मुस्नद ले दोनों हो सकता है, और दूसरा वाला जो माना है वो ना मुस्नद होगा ना मुस्नद ले होगा। फ़र्क समझ गए अच्छे से, बोलिए आवाज़ आ रही है क्या मेरी? जी
ये वजाहत समझ में आई कुछ कि नहीं आई? जी चले तर्जमा देखिए, कहते वल हासिलु अन्न लफ्ज़ल इब्तिदाई मौज़ूउन लिमानन कुल्लियिन। और हासिल यानी ऊपर जो हमने बयान किया कायदे को और फार्मूले को, उसका उसकी वजाहत ये है कि लफ्ज़ इब्तिदा ये मौज़ूउ है लिमानन कुल्लियिन, माने कुल्ली के लिए, यानी किसी काम की इब्तिदा करना, कहीं से भी इब्तिदा करना, कोई ख़ास नहीं कि इस काम की इब्तिदा करना और फलां जगह से इब्तिदा करना, ये तख़सीस के साथ खसूसियत के साथ नहीं, बल्कि माने कुल्ली के लिए मौजू है। व लफ्ज़ता मिन, ये लफ्ज़ता हमने पढ़ा अन्ना के इस लफ्ज़ल इब्तिदा पर अतफ होने की वजह से, व लफ्ज़ता मिन मौजूआतुन लिकुल्ली वाहिद मिन जुज़ियातिही अलमखसूसती अलमुतअल्लिक़ती मिन हैसु इन्हा हालातुन लिमुतअल्लिक़ातिहा व आलातिन लितअर्रुफ़ी अहवालिहा। और लफ्ज़ मिन मौजू है, लफ्ज़ मिन मौजू है इब्तिदा के माने इब्तिदा के जुज़ियात में से हर एक के लिए, लिकुल्ली वाहिद मिन जुज़ियातिही, माने इब्तिदा के जुज़ियात में से हर एक के लिए जो मखसूस है और उसका ताल्लुक है, वो मुताल्लिक है इस हैसियत से कि वो एक हालत है अपने मुताल्लिकात के लिए और आला है अपने मुताल्लिकात की हालत को पहचानने के लिए। जब मुताल्लिकात बोले जाए ना तो वही इस लफ्ज़ उसी तरफ तवज्जो डालिए कि किस काम की इब्तिदा, कहाँ से इब्तिदा, ये उसके मुताल्लिकात हैं। तो मुताल्लिकात के लिए जो है वो मिन का जो माना इब्तिदा है वो एक हालत है और एक आला है उसकी हालत को पहचानने के लिए। वज़ा, अब दोनों में फ़र्क, वज़ालिकल मानल कुल्ली युमकिनु अन युताल्लिका कस्दन। वो जो माना कुल्ली है यानी जिस इब्तिदा का माना कुल्ली है, वो मुमकिन है कि उसका ताक़ुल कस्दन किया जाए। वह युला हज़ा फ़ी हद ज़ात ही, और उसकी ज़ात में उसका लिहाज किया जाए। माने कुल्ली का मुमकिन, माने कुल्ली के बारे में कह रहे हैं कि जो माने कुल्ली होता है वो मुमकिन है कि उसका ताल्लुक बिलकस्द किया जाए और उसकी ज़ात में उसका लिहाज किया जाए। फ़यस्तकिल्ला बिलमफ़हूमियत, तो वो जो माने कुल्ली है इस एतबार से मुस्तकिल बिलमफ़हूम होगा। क्या होगा? मदीना। वला तस्लहु अन तकूना महकूमन अलैहा व बिहा, वयस्लहु अन यकूना महकूमन अलैहि व बिही, और इस बात की सलाहियत भी रखेगा वो माना कुल्ली कि वो महकूम अलैह भी हो सके और महकूम बिही भी हो सके। अब दूसरा फ़र्क, दूसरे माना की तरफ जा रहे हैं। वह अम्मा तिलकल जुज़ियात, और लेकिन वो जुज़ियात यानी किस काम की इब्तिदा करना, कहाँ से इब्तिदा करना, किस काम की इब्तिदा करना, कहाँ से इब्तिदा करना, पढ़ने की इब्तिदा करना सुबह के वक्त से इब्तिदा करना, देखने की इब्तिदा करना दोपहर के वक्त से इब्तिदा करना, खाने की इब्तिदा करना मगरिब के बाद से इब्तिदा करना, ये सब जो जुज़ियात हैं। वह अम्मा तिलकल जुज़ियात, और लेकिन वो जो जुज़ियात है फ़ला तस्तकिल बिलमफ़हूमियत, तो वो माना वो जुज़ियात मुस्तकिल बिलमफ़हूम नहीं है। वला तस्लहु अन तकूना महकूमन अलैहा व बिहा, और न महकूम अलैह और महकूम बिही बनने की सलाहियत रखते हैं। इज ला बुद्द फ़ी कुल्ली वाहिद मिन्हुमा अन यकूना मलहूज़न कस्दन। क्यों? क्योंकि मुस्नद और मुस्नद अलैह या महकूम अलैह और महकूम बिही जिसको कह रहे हैं, उन दोनों में से हर एक के लिए ज़रूरी है कि उसका बिलकस्द लिहाज किया जाए। और यहाँ पर जो मिन से माने इब्तिदा का कस्द लिहाज किया जा रहा है वह बिलकस्द नहीं है बल्कि बितबा है उसके मुतालिक के साथ। कहते इद ला बुद्दा फ़ी कुल्ली वाहिद मिन्हुमा, इसलिए कि ज़रूरी है दोनों में से हर एक में यानी महकूम अलैह और महकूम बिही में, अन यकूना मलहूज़न कस्दन, कि उसका कस्दन लिहाज किया जाए। लियुमकिना अन युतबरा निस्बतु बैनहु व बैना गैरही, ताकि इस बात का एतबार मुमकिन हो कि ये नस्बत उसके और उसके गैर के दरमियान है। जैसे कायम का माना मुस्नद है तो हम इसमें ये जो है इस तरह से हम ताबीर कर सकते हैं कि कायम की नस्बत जैद की तरफ की गई है, इसलिए कायम मुस्नद और जैद मुस्नद इलैह, इस तरह हम बोल सकते हैं जब कायम के माना का बिलकस्द तसव्वुर होगा तो, और यहाँ पर जुज़ियात में तसव्वुर नहीं हो रहा है। बल तिलकल जुज़ियातुल्ला तुताक़लु, बल्कि वो जुज़ियात
का ताकुल होता ही नहीं है मगर कब, इल्ला बिज़िक्र मुतालिकातिहा, मगर उसके उनके मुतालिकात को ज़िक्र करने के बाद, लितकूना आलातिल लिमुलाहज़ति अहवालिहा, ताकि वो जुज़ियात अपने मुतालिकात के हालतों को मुलाहजा करने के लिए आला बने, यानी किस काम की और कहाँ से इब्तिदा हुई है इस बात पर दलालत करने के लिए मिन आएगा। तो किस काम की और काम और जो जगह है उस हालत के मुलाहजा करने के लिए लफ्ज़ मिन जो है एक आला बन जाता है। वहादा हुवल मुराद बिकौलिहिम, और यही मुराद है नहवियों के इस कौल से, इन्नल हर्फ कलिमतुन तदुल्लु अला मानन फी गैरिहा, कि हर्फ वो कलमा है जो दलालत करे ऐसे माना पर जो उसके गैर में हो, यानी उस माना का एतबार किया जाए उसके गैर के ज़रिए से, ना कि उसकी ज़ात के एतबार से, ये माना होगा उसका। ये दो बात बयान करने के बाद अब साहिब शरह जामी ये कह रहे हैं कि एक है लफ्ज़ का मुस्तकिल बिल मफहूम होना, एक है लफ्ज़ का मुस्तकिल बिल मफहूम होना, और एक है लफ्ज़ का लफ्ज़ कह रहा हूँ, एक है माना का मुस्तकिल बिल मफहूम होना और एक है माना का कलमे की ज़ात में होना, दोनों का मतलब क्या होगा बोलिए, दोनों का मतलब क्या होगा, एक ही होगा ना। चाहे यूं कहे कि इसका माना मुस्तकिल बिल मफहूम है, उर्दू में इसका मुस्तकिल बिल मफहूम का माना होता है जिसको समझने के लिए किसी और दूसरे कलमे को जिक्र करने की ज़रूरत ना पड़े, उसको कहा जाएगा मुस्तकिल बिल मफहूम वाला माना। तो चाहे आप यूं कहें कि इस लफ्ज़ का माना मुस्तकिल बिल मफहूम है, या ये कहें कि ये वो लफ्ज़ है जिसका माना माना की ज़ात में है, यानी इसका माना फ़ी नफ्सी ही है, ये माने फ़ी नफ्सी पर दलालत कर रहा है, यानी आप चाहे यूँ कहे कि ये माने मुस्तकिल पर दलालत कर रहा है, या यूँ कहो कि ये माने फ़ी नफ्सी पर दलालत कर रहा है, दोनों का मतलब यही होगा कि ये ऐसा माना है जिसको समझने के लिए दूसरे कलमे को मिलाने की, दूसरे कलमे को ज़िक्र करने की हाजत है कि नहीं है, जल्दी जल्दी बोलिए मैं चालू करके, नहीं है, नहीं है। कहते हैं और जब यूँ कहा जाए कि लफ्ज़ का माना मुस्तकिल नहीं है, या यूँ कहा जाए कि लफ्ज़ का माना उसकी ज़ात फ़ी नफ्सी ही नहीं है, यानी ये ऐसा लफ्ज़ है जिसका माना फ़ी नफ्स जो अपने माना पर फ़ी नफ्सी दलालत नहीं कर रहा है, इसका मतलब ये होगा कि इस माना को समझने के लिए किसकी ज़रूरत पड़ेगी, दूसरे कलमे को, बोलिए, मिलाने की ज़रूरत पड़ेगी। कहते वह इज़ा, इसी बात को समझा रहे, वह इज़ा अरफ्ता हाजा, जब आपने ये पहचान लिया हासिल महसूल को, जिसमें ये कहा गया कि इब्तिदा का माना कुल्ली है, मिन का माना जुज़ी है, और जिसमें ये कहा गया कि जिस माना का ताक़ुल बिज़ात होता है वो मुस्नद मुस्नद इलैह होता है, और जिस माना का ताक़ुल बिज़ात नहीं होता वह न मुस्नद होता है न मुस्नद इलैह, कहते ये बात को जब आपने समझ लिया, अलिमता अन्नल मुरादा, तो आपने जान लिया होगा कि मुराद बेकैनूनतिल माना फ़ी नफ्सिही इस्तिक्लालहु बिलमफहूमियत व बेकैनूनतिल माना फ़ी नफ्सिल कलिमति दलालतुहा अलैही मिन गैरि हाजतिन इला ज़म्मी कलिमतिन उख़्रा इलैहा लिस्तिक्लालिही बिलमफहूमियत फ़मरजऊ कैनूनतिल माना फ़ी नफ्सिही व कैनूनतुहु फ़ी नफ्सिल कलिमा अद्दालतु इला अम्रिन वाहिद व इस्तिक्लालहु बिलमफहूमियत। कहते जब आपने ये पहचान लिया तो ये भी जान लिया होगा कि माना का उसकी ज़ात में होने से मुराद है उसका मुस्तकिल बिल मफहूम होना, और माना का कलमे की ज़ात में होने का मतलब होता है कि उस कलमे का माना पर दलालत करना बग़ैर किसी ज़रूरत के दूसरे कलमे बग़ैर दूसरे कलमे को उसकी तरफ मिलाए मिलाने की हाजत के, क्योंकि वो मुस्तकिल बिल मफहूम होता है। तो चाहे आप यूँ कहो कि माना का उसकी ज़ात में होना, या ये कहो कि माना का कलमे की ज़ात में होना, दोनों का मतलब एक ही होता है, माना का कलमे की ज़ात में होना कि वो कलमा उस माना पर अपने से दलालत कर सके, दोनों का मतलब क्या होगा कि उसका माना मुस्तकिल बिल मफहूम है, वो अपना माना बताने में किसी और का मोहताज नहीं है, किसी और कलमे को मिलाने की ज़रूरत नहीं है, यही मतलब बनेगा। कहते अन्नल मुरादा बेकैनूनतिल माना फ़ी नफ्सिही इस्तिक्लालहु बिलमफहूमियती
وبكوني نتل معنى في نفس الكلمتی دلالتها علیہ من غیر حاجت الى ضم کلمۃ اخرى الیہا لاستقلالہ بالمفہومیت، کہ معنی کا اس کی ذات میں ہونے سے مراد ہے اس کا مستقل بالمفہوم ہونا، ان المرادا بکینونۃ المعنی فی نفسہ، معنی کا اس کی ذات میں ہونے سے مراد ہے، کیا مراد ہے؟ استقلالہ بالمفہومیت، اس معنی کا مستقل بالمفہوم ہونا. یعنی جب ہم یوں کہیں گے کہ یہ ایسا معنی ہے جو کلمے کی ذات میں ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ معنی مستقل بالمفہوم ہے. ایک بات، وَبِقَيْنُونَتِ الْمَعْنَى فِي نَفْسِ الْكَلِمَتِ دَلَالَتُهَا عَلَيْهِ مِنْ غَيْرِ حَاجَةٍ إِلَى ضَمِّ كَلِمَةٍ اُخْرَى إِلَيْهَا لِاسْتِقْلَالِهِ بِالْمَفْهُومِيَّةِ، اور معنی کا کلمے کی ذات میں ہونے سے مراد کیا ہے؟ وَبِقَيْنُونَتِ الْمَعْنَى فِي نَفْسِ الْكَلِمَةِ، اور معنی کا کلمے کی ذات میں ہونے سے مراد ہے دلالتها علیہ، یہ مراد ہے کہ کلمے کا دلالت کرنا اس معنی پر، من غیر حاجت الى ضم کلمۃ اخرى الیہا، اس کی طرف دوسرے کلمے کو ملانے کی حاجت کے بغیر، لاستقلالہ بالمفہومیت، اس کے مستقل بالمفہوم ہونے کی وجہ سے. فمرجع کینونۃ المعنی فی نفسہ، تو معنی کا اس کی ذات میں ہونے کا مطلب، وَقَيْنُونَتِهِ فِي نَفْسِ الْكَلِمَةِ الدَّالَّتِ عَلَيْهِ، اور معنی کا اس کلمے کی ذات میں ہونے کا مطلب جو کلمہ اس پر دلالت کر رہا ہے، اِلَىٰ اَمْرٍ وَاحِدٍ، ایک ہی چیز ہے، دونوں کا مطلب ایک ہی چیز ہے. کن دو باتوں کا؟ قَيْنُونَتُ الْمَعْنَى فِي نَفْسِهِ اور قَيْنُونَتُ الْمَعْنَى فِي نَفْسِ الْكَلِمَةِ، دونوں کا مطلب ہوگا ایک ہی چیز، وہ استقلالہ بالمفہومیت، اور وہ ہے اس کا مستقل بالمفہوم ہونا. تو چاہے صاحب قافیہ نے جو ایزا میں ضمیر لوٹائی ہے کس کی طرف؟ معنی کی طرف، یہ لے مراد، یا میں نے جو آپ کو وضاحت کی کہ معنی فی نفسی میں ہا ضمیر کا مرجع لفظ ماں ہے اور ماں سے مراد کلمہ ہے، تو چاہے آپ یوں کہو کہ اس میں ایسا کلمہ ہے جو دلالت کرے ایسے معنی پر جو معنی کی ذات میں ہو، یا یوں کہو کہ اس میں ایسا کلمہ ہے جو دلالت کرے ایسے معنی پر جو معنی فی نفسی ہی ہو، جو اسی معنی کی ذات میں ہو، یوں کہیں، یا آپ یوں کہو کہ اس میں ایسا کلمہ ہے جو دلالت کرے ایسے معنی پر جو کلمے کی ذات میں ہو، تو معنی کا فی نفسی ہی ہونا یا معنی کا ایسے کلمے کی ذات میں ہونا جو کلمہ اس معنی پر دلالت کر رہا ہو، دونوں کا مطلب ایک بنتا ہے، اور وہ بنتا ہے اس معنی کا مستقل بالمفہوم ہونا، یعنی وہ اپنا معنی بتانے میں کسی کا محتاج نہیں ہے، یہ معنی بنتا ہے اس کا. اس کی وضاحت انشاءاللہ کل ایک بار اور آخری وضاحت کی جائے گی، وقت ہونے کی وجہ سے یہیں تک میں سبق کو روک رہا ہوں.